हेलो अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मी मिस नजमुस्सार खान फ्रॉम साथ कैन एजुकेशन सर्विसेज। होप यू ऑल आर फाइन। टुडे आई एम गिविंग यू माय 29th लेक्चर। टुडे वी विल स्टार्ट चैप्टर नंबर 11, ट्रांसपोर्ट इन ह्यूमन। नंबर वन, स्टेट वेदर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स आर ट्रू और फॉल्स। There are about 5.5 liters of blood in your body. True. There are three types of blood cells, red, white and platelet. True. Red blood cells are made in bone marrow. True. White blood cell produce antitoxins to kill microorganisms. क्योंकि antitoxin toxin को खत्म करता है। Tissue fluid is mainly water and it forms a continuous link between the blood plasma and the cell cytoplasm. True. Choose the correct option. What part of the blood carries dissolved food material? Plasma. Which part of the blood has no color? Plasma. Roughly how long do red blood cells live? A few months. What is an average pulse rate of a young person? 70 per minute. What do white blood cells produce to kill microorganism to get into the body? Antibodies. Now question number 3. Use these words to fill the gaps in the passage about the pumping cycle of the heart. Blood from the body enters the right atrium through the large blood vessels called the vena cava. Blood from the lungs enter the left atrium through the pulmonary vein. The atria contract together, pushing blood into the ventricles. From the left ventricle, blood pump into the body through the aorta. And from the right ventricle to the lungs along the pulmonary artery. Both ventricles contract at the same time. Every contraction of the atria and the ventricles is called heartbeat. This can be measured by taking your pulse. Now question number 4. Diagram shows the human circulatory system. Label it according to the figure. Explain why scientists call this a double circulation. ठीक है, क्यों डबल सर्कुलेशन कहलाती है? क्योंकि ब्लड जो होता है, ब्लड पासिस थ्रू द हार्ट ट्वाइस एंड इट गोज वंस अराउंड द बॉडी। हार्ट में वो दो टाइम मूव करता है। आपने को मैंने जब एक्सप्लेनेशन दी थी, जब भी बताया था कि पहले वो लंग्स में उसको प्योरिफिकेशन के लिए भेजते हैं, फिर वो दोबारा लंग्स में आता है, फिर लंग्स को फिर वो हार्ट से बॉडी के अंदर ब्लड ट्रांसफर होता है। सजेस्ट वाई वन साइड ऑफ द हार्ट इज लार्जर देन द अदर। बिकॉज इट हैज मोर मसल, इट हैज टू पम्प ब्लड ऑल अराउंड द बॉडी। ठीक है, अब नाउ लुक एट द टेबल। आर्टरी डायमीटर 4, ब्लड फ्लो इन सेंटीमीटर पर सेकेंड 30। ठीक है ना, कैपिलरीज का डायमीटर बहुत ही मिनिमम है, 0.001 मिलीमीटर, लेस देन 0.1 सेंटीमीटर पर सेकेंड। वेन जो है वो उसका डाया ज़्यादा होता है, आर्टरी का डाया कम होता है। ठीक है, इन विच ब्लड वेसल डज ब्लड फ्लो फास्टेस्ट? आर्टरी। आर्टरी में ज़्यादा फास्ट करते हैं क्योंकि हार्ट से डायरेक्ट आर्टरी के अंदर फ्लो होता है। स्लोएस्ट किस में होता है? कैपिलरीज में। विच ब्लड वेसल हैज अ लार्जर डायमीटर? लार्जर डायमीटर वेन का होता है क्योंकि वेन के मसल्स कम होते हैं एज कम्पेयर टू आर्टरी। स्मॉलेस्ट डायमीटर किसका है? कैपिलरी। सजेस्ट वाई ब्लड फ्लो मच फास्टर इन आर्टरी देन द वेन। क्यों आर्टरीज में? क्योंकि हार्ट का सारा प्रेशर जो होता है वो आर्टरीज के अंदर होता है। ठीक है, और जो कि जब ब्लड पंप होता है वेंट्रिकल से, तो सारा प्रेशर कहाँ पे डाइवर्ट हो जाता है? इनटू द आर्टरीज। जबकि वेन के अंदर जो होता है वो बॉडी से स्लो वो कलेक्ट करता रहता है और वेन में ब्लड फ्लो करता रहता है। तो क्या है? ड्यू टू द हायर प्रेशर कॉज्ड बाय द लेफ्ट वेंट्रिकल, ऑल्सो दे आर नैरो देन द वेन्स। Suggest why this it is an advantage for blood to flow very slowly through capillaries to allow more time for the exchange of substance between blood and the tissue. Now question number 6. The diagram shows some red blood cell and some white blood cells. सही है? अब describe the shape of the red blood cell. Red blood cells are round with a hollow on both sides. What is the main difference between the red blood cells and white blood cells? Red blood cells have nucleus, have no nucleus, while the white blood cells have nucleus and can change its shape. Suggest why white blood cells live a lot longer than red blood cells. Because they have a nucleus, it controls all cell activities. Now question number 7. ठीक है, you have to fill the gaps. जैसे oxygen from the lungs to the body cell by RBCs.
कार्बन डाइऑक्साइड फ्रॉम द सेल्स टू द लंग्स बाय प्लाज्मा, क्योंकि प्लाज्मा में ही डिजोल्व हो जाते हैं. फूड फ्रॉम द इंटेस्टाइन, वो भी प्लाज्मा में डिजोल्व होकर जाता है. और वेस्ट जो यूरिया है वो भी प्लाज्मा के थ्रू ही पास होते हैं. नाउ क्वेश्चन नंबर 8, द डायग्राम शो हाउ द ब्लड फॉर्म्स अ क्लॉट टू हील अ वुंड इन द स्किन. ठीक है ना, यहाँ पे वही ब्लड क्लॉट फॉर्मेशन होती है जो कि प्लेटलेट्स में हो रही है. व्हाट इज अ ब्लड क्लॉट? रेड सेल्स कॉट इन द नेट ऑफ द फाइबर, इट फॉर्म अ क्लॉट. द टाइनी बिट्स इन द प्लाज्मा आर प्लेटलेट्स. व्हाट आर प्लेटलेट? प्लेटलेट्स आर द बिट्स ऑफ सेल ब्रोकन ऑफ फ्रॉम लार्जर सेल्स इन द बोन मैरो. व्हाट पार्ट डू प्लेटलेट्स प्ले इन द फॉर्मेशन ऑफ ब्लड क्लॉट? It causes tiny fibers to form a net to get the red cells caught. Describe how a blood clot forms. किस तरह से क्लॉट फॉर्म होता है? प्लेटलेट्स जो होते हैं वो फाइबर प्रोड्यूस करते हैं जिसके अंदर रेड ब्लड सेल्स काउट हो जाते हैं, ठीक है, और एक क्लॉट बन जाता है. और जो चीज बनती है डेट इज कॉल्ड अ स्कैप. वॉट जॉब डज इट डू? कीप्स द कट क्लीन वाइल न्यू स्किन ग्रोथ. Now, question number 9. The graph shows how the pulse rate of a student changed over a period of time as he took some exercise. Now, look at the graph. This is the y-axis. Y-axis shows the pulse rate, beats per minute, in beats per minute. This is the pulse rate, okay? Or this is the time in minute, okay? At the 5 minute of time, boy started his exercise when he has a pulse rate of 65. ये देखें इसकी पल्स रेट यहाँ पे क्या है, 65. ये क्योंकि देखें 60, 70 बीच वाला क्या होगा, 65 बीट्स पर मिनट, ठीक है. यहाँ इसने एक्सरसाइज स्टार्ट की. अब जैसे जैसे एक्सरसाइज आगे प्रोसीड करेगी वैसे वैसे पल्स रेट भी क्या होता रहेगा, हाई होता रहेगा, ठीक है. अब एट द 15 मिनट ही स्टॉप हिज एक्सरसाइज. एट दिस टाइम द पल्स रेट इज 110. अब जैसे उसने स्टॉप किया दोबारा सब पल्स रेट डाउन होना शुरू हुआ, ठीक है, और फिर उसकी स्टेबल कंडीशन आ गई, ठीक है. तो ये है आपका ग्राफ. यहाँ से आपको आंसर दे रहे हैं, व्हाट वाज द स्टूडेंट हाईएस्ट पल्स रेट, इट इज 110. लोएस्ट पल्स रेट, इट इज 65. फॉर हाउ लॉन्ग डिड द स्टूडेंट एक्सरसाइज? 5 से लेकर उसने 15 तक के किया, इट मीन्स फॉर द 10 minutes. Now question number 5. Red blood cells only live for a few months. Dead red blood cells are removed from the blood by the liver. Explain why the liver is dull. अच्छा, लीवर का कलर जो होता है वो डल रेड कलर होता है क्योंकि उसका पर्पस ये होता है कि वो हमेशा RBCs जो डेड हो जाते हैं उनको रिमूव कर रहा होता है फ्रॉम बॉडी से. और RBCs में जब ऑक्सीजन रिमूव हो जाती है तो उसका कलर जो होता है वो डल हो जाता है. That's why the liver has a dull red color. What is pulse? Pulse is a surge of blood produced in the arteries every time ventricles contract. ठीक है, अच्छा ये जो डेफिनेशन है ये आपको उसी पर्टिकुलर प्लेस पे लिखनी है. मैंने सिर्फ क्लैरिफिकेशन क्लियर डायग्राम है इसके नीचे लिखा है, ठीक है ना. पल्स क्या होता है? पल्स वो एक जब वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो एक साउंड सी प्रोड्यूस होती है या ठीक है ना सर्च प्रोड्यूस होता है, डेट इज कॉल्ड पल्स. किस तरह से आप इसको मेजर कर सकते हैं? अपनी फिंगर को आप रिस्ट पे रखें जहाँ से आपकी आर्टरी जो बोन के नीचे से पास हो रही है ना यहाँ पे, ठीक है, इस टाइप पे अगर आप रखेंगे तो यू कैन टेक द पल्स. प्लेस योर फिंगर नॉट थंब ओवर द रिस्ट वेयर एन आर्टरी पासेस बिटवीन अ बोन एंड द सर्फेस ऑफ द स्किन. होप यू अंडरस्टैंड द लेक्चर. थैंक यू.